नमस्कर प्रियांका की शिल्प कला चैनल पर अब सबका स्वागत है आज मैं दिखाओगी फ्लावा लूम कीट यूज करके बहुत ही आसानी से कैसे उलिन फ्लावर बनता है यहाँ पे मैंने एक फ्लावा लूम कीट ले लिया हूँ इस फ्लावा लूम कीट के अंदर 6 डिफर दिखाने के लिए मैंने एक सगन शेप की लूम यूज कर रही है पहले मैं यह लूम को फ्रेम के ऊपर लगा रही है अब जिस कलर के फूल बनाया जाएगा उस कलर की उल लेके फ्रेम के साइट पे लगाना होगा अब फ्लावा लूम पे आपोसी डायरेक्शन वाइज उल लगाना होगा यहां पे मैं डाय तरफ से बाय तरफ की और उल लगा रही हूँ अगर कोई बाय तरफ से डाय तरफ की और उल लगाना चाहते है तो वो भी कर सकते है एक राउंड कम्प्लीट हो गया है अब इस उन को काटके लगा रही हूँ अब यहां पे दूसरी कलर की उल यूस करोगी एक कलर की उल यूस करके भी ये फूल बनता है पर मैं यहां पे दोनों कलर की उल यूस कर रही हूँ कि उल लगाने के टाइम उल को कस्क के लगाना होगा ताके उल फ्लावा लूम से खोलना जाए सेगें डूल का भी एक राउंड कम्प्लीट हो गया है अब मैं सेगें राउंड पूल लगाना शुरू कर रही हूँ अब इस उल को फ्रेम के नीचे से लगाना शुरू कर रही है अब इस उल को फ्रेम के नीचे से बाहर लेके बांद रही हूँ अब बाकी उल को कट कर रही हूँ अब कंट्रस्ट कलर के उल लेके इसको स्टीच कर रही हूँ स्टीचिंग के फर्स्ट राउंड पे फ्लावर के एक एक पिटल्स को स्टीच कर रही हूँ स्टीचिंग के इसके बाही हूँ अब कर रही हूँ झाल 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 स्टीचिंग के फर्स्ट राउंड कॉम्पिट हो गया अब स्टीचिंग के सेगें राउंड कर रही हूँ स्टीचिंग के सेगें राउंड पर फ्लावार की एक पिटल से दूसरे पिटल्स को स्टीच कर रही हूँ ऐसा करके पूरा स्टीच होगा करके पूरा स्टीच होगा अब स्टीचिंग के फर्स्ट राउंड की तरह थार्ड राउंड भी स्टीच कर रही हूँ यहाँ पे दोनों स्टीचिंग ही डाय तरफ से करते हुए बाय तरफ की और जाएगे यहाँ पूरा स्टीच कर रही होगा यहाँ पूरा स्टीच कर रहाँ थाँ कर दो कर दो स्टिचिंग की थार्ड राउंड भी कंप्लिट हो गया है यहां पर एक राउंड भी स्टिच किया जा सकता है या तो फिर बहुत सारे राउंड भी या जा सकता है मैं यहां पर तीन राउंड तक स्टिचिंग की अब इसको नीचे से अच्छे से बांध रही हूँ तैयार हो गया उलेन फ्लावर इस फ्लावा लूम कीट के बाकी लूम को यूज करके भी अलग-अलग शेप और साइस के फ्लावर बना जा सकता है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेर, कॉमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा त्सक्राइब।